चलो आज देखते हैं कौन सी बस पानी के नीचे गिरता है। लगता है यही दोनों नीचे पानी में जाएगा। सुनो बेटा, अगर तुम भी आगे देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना, नहीं तो तुम्हारे साथ कभी न कभी एक्सीडेंट हो सकता है। देखिए ये तो सच में पानी में गिर गया।